अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब। आई होप कि आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तो भाई साहब अभी 3 बजे हो चुके हैं और ये सब मेरे बाहर इंतज़ार कर रहे थे कि चलो बागात में चलते हैं, अब बागों में चक्कर लगाते हैं। तो मैंने उनको बताया कि अब मुझे काम है, मैंने नमाज़ भी नहीं पढ़ी थी उस टाइम, तो मैंने नमाज़ फिर पढ़ी और अब जो है आटा लेने के लिए जा रहा हूँ। तो आटा जैसे ही घर ले आऊँगा तो उसके बाद फिर इंशाल्लाह हम बागों में चक्कर लगाएंगे। तो अभी मैं वो आप लोगों को दिखा देता हूँ, वो अभी दूसरे बंदे को आवाज़ दे रहा है। खिलाड़ी इब्न इब्नुल्लाह रबीता बस कज़ बिया रादमा خيرا نظر راदम बस وليش انت ولا ذويتهم تيني شو ولا ذويت كلك ترونا من وردي ترونا وردي هذا خيج ابن الله بيوتا تانجي كي ما خينا ورجع ماشي خدامنا مرة ده هو شو وينو تاسو ممتاز बहुत طويل كنا भाई साहब तकरीबन मैं पहुंचने वाला हूं। और कल के जो व्लॉग में मैंने आप लोगों को वो दरिया दिखाया था जो कि फुल भरा हुआ था, आज भी मैं आप लोगों को वो दिखाने वाला हूँ। ये वो दरिया नहीं है, ये दूसरी वाली दरिया है। और जो कल का व्लॉग में मैंने आप लोगों को दिखाया था जो दरिया, वो इंशाल्लाह अभी मैं कुछ मिनट बाद मैं आप लोगों को दिखा दूँगा। तो ये आप लोग चेक कर सकते हैं। इसे भी अगर मैंने कल चेक किया होता तो पता चलता कि कल इसके क्या सूरत हाल थे, लेकिन मैंने कल इसको चेक नहीं किया था तो इसके बारे में नहीं कह सकता कि कल भरा हुआ था या नहीं। लेकिन वो ख़त्म का जो दरिया वो भरा हुआ था जैसे कि आप लोगों ने देखा था। तो वो भी पहुंच चुके हैं, वो लोग चेक कर सकते हैं, वो मेरे आगे हैं। और हमारा जो इलाका है ये अब काफ़ी खतरनाक इलाका बन चुका है क्योंकि हमारे घर के करीब ही डाके अब स्टार्ट हो गए हैं। और ये मोबाइल स्नैचिंग का तो आम सीन है, ये तो होता रहता है। लेकिन अब डाके भी जो है ये डाके भी स्नैचिंग में आते हैं, लेकिन ये आम हो गए हैं। तो ये व्यू आप लोग चेक कर सकते हैं। ये वही जगह है जो कि आप लोग पहले देख चुके हैं, लेकिन इसमें थोड़े बहुत जो है चेंजेस आते हैं। हमने वहाँ जाना है, वहाँ सामने, तो वो तो काफ़ी आगे निकल चुके हैं। तो अभी मैं स्पीड लगाने जा रहा हूँ। तो ये तरफ मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूँ, ये कल के तेज़ पानी की बहाव की वजह से गिर गए। ये आप लोग चेक कर सकते हैं, इसे आप लोग चेक कर सकते हैं। और अब हमने जो है सीधा इसी रास्ते पर आगे जाना है। तो ये वही दरिया है जिसमें कल काफ़ी ज़्यादा पानी था, लेकिन अब कम है। Dale, cualquiera basta. O bota mi único. कैमरा बंद है, कल खड़ा गाजू की बहुत कैमरा बंद है। Kubina wakili oka. हाँ Ni kubina bakili oka. अरे तो बोल दी هذا ये कौन सा अरे को वाले को फोन है मुझे लगा कि ابن الله Na kubina. Dawara. लगा कि ابن الله Na kubina. हम बजा Aje nje kama. خلق ناس انت خلق ناس انت قلت سوق اشتغل Sadi mana. कम नीचे इसको अलग जो वीडियो गिनर आ दी शेयर तक ही मुंगा राजू
دا صحیح देखिए कम दे देखिए या बना तो तरीका है बस भूर थी सिंह देखिए कम दे कम ले लीजिए कम बहुत सही مش بقى اسري ليتر देखिए प्यारा का अरे मां तो वीडियो अजी समी سنوي بده वीडियो जोड़ी वो बहुत खेलू चल आधे ची वीडियो सिंह जो समी वो ये सारा छोड़ दा खुदी दा चल गो बस क्या आवेला दा सही आगा पुली लजू हां هذا الناس لك ناس هل تهلك فيه قالت لك ناس نعم انت ديك انا شفاتي لي قالت شيء مش بعتذر عليك هذا سالت اللي ولت زور هذه ما كان ما يعتم كذا دا لوچني دا بټنګان دي دا بټنګ نه مړه دا بټنګ دی لوچه دا نه شپاته نه دي بټنګ دي هل ترى في لا خواجه نور کا سمين راشد ټول سیکل پیدا کی سیکل زمان مغازي ये लगा तुम साइकिल वाला का ना زمان مو تاسي हुआ साइकिल ما انا صدانه جمع خونم داته کی من دا ترشي فكان دون نخري बस ते मा वकिन दे लो जावलो ودور دم قروته ده دار بابا هذا ابن الله بيطلع سراج يا موبايل ونسي وشحن ترش من زمان خلا اللي قالوا تشيلو هذا كيف بابا لا يا كم ثاني ها قاب لكم ده ذا عند راشا هذا دون همولا كانوا دون بياخذ ده ما توقف ترى فتك ليه انت همولا كنت أقول يزول بس هذا منا كم دي ثاني ممكن يا رشا قال لا دي لا هون دا فارموتا إن دا فن دا ده دي كده أنا غاتي هو ده فمسدك دي كده غاتي هو ده وقت أقول كده ده غادي ويوني راولي ويسيلاب را خوش يا مان مو تشاتش سمي अलू चाय में मोर के रहा वस्ती दी अलू चाय पके रहा वाला يو سما غاتا غور بقي يخو بقي ويشاتا بس ما كره دا فدراش سمي دا سما غاتا دا هذا يو خي ولا دا شيء لا شيء كم دي دا غادي دا كذا دا دا يا اللي كده بقين تلاقي ندا وانا خراب شو بس دا خراب شوى بدا بدا بنور نغتي كده دي او كيدي شي كذا لو شي امسريك كده سريك يا جل لا ثمانية لا ثمانية جل لا ده ثمي را بريوتي دا تولا مي ور كرا واستا الكل غور كده ما صار يولستي هذه بولت تبتدي ها الزبال تقدري متى هم دي كده ينجين من كاسين راش اجل سمي مدونا شو كوبا نورا وشو كنت تستا غوري راش دا غټي غټي دي راش كار موسى دي دا غټي غټي دي ادوي تقدر شو كوبا اوكي وتر على شو كوبا طلع نادي ودي هذا ثمي ما نروح شو ما ياري كذا ذو جواب الكم من بمكان مرات وريك زي شو بزو زي شنو nah barada rada bas rada
Stop, come Sammy. Band come. So soy guru लाज बच्चा अगला लाज भी तो मदद न करेगी भी तो टूट सिर्फ गूरी ज़रा देर मिला भी तो शो जी। तो भाई साहब हम फिर वापस आ गए थे घर और गपशप में इतना मसरूफ़ हो गए कि फिर वीडियो का ख्याल ही नहीं आया। तो अभी जो है असर की नमाज़ मैंने अभी तक नहीं पढ़ी, तो अभी असर की नमाज़ पढ़ूँगा और अपना ये जो व्लॉग है इसको हम यहीं पर ख़त्म करेंगे। इंशाल्लाह नेक्स्ट व्लॉग में हम मुलाकात करेंगे। तो होटल देने अपना बहुत सारा ख्याल रखिए और हमें जॉब में रखिए। अल्लाह हाफ़िज़।